5 वक्त की नमाज पढ़ा करें। नमाज के बगैर कोई भी कामयाबी मुमकिन नहीं। नंबर 2, दौलत और हुस्न के लालच में कभी अपनी सीरत खराब मत करना, क्योंकि दौलत दुनिया में ही खत्म हो जाएगी और हुस्न मिट्टी में दफन हो जाएगा, लेकिन अच्छी सीरत आखिरत तक तुम्हारा साथ देगी। नंबर 3, जिसका कोई नहीं उसका खुदा होता है, और जिसका खुदा होता है उसका सारा जहां होता है। नंबर 5, फजर के वक्त कुछ लोग तकिए पर सर रख के सोते हैं और कुछ लोग मुसले पर सर रख के रोते हैं। सोने वाले खूबसूरत ख्वाब देखते हैं और रोने वाले खूबसूरत तकदीर पा लेते हैं। नंबर 6, सब्र रखो। हर चीज आसान होने से पहले मुश्किल होती है। अल्लाह पर यकीन रखो, वो तुम्हें जिस हाल में भी रखता है बेहतर रखता है। नंबर 7, कायनात में कोई इतनी शिद्दत से किसी का इंतजार नहीं करता जितना अल्लाह अपने बंदे की तौबा का करता है।